आखिर कैसे आर्मी जवान की गाड़ी का चालान काटना पुलिस को भारी पड़ गया। कुछ पुलिस वाले अपनी फुल दादागिरी दिखाते हैं। आज फिर पुलिस वाले आर्मी जवानों से भिड़ गए हैं। कर्नल साहब ने गुस्सा होकर पुलिस फोर्स को समझाया था कि आर्मी से पंगा पुलिस को सोच समझ कर लेना चाहिए। दोस्तों, एक पर देश की सुरक्षा की जिम्मेदारी है और एक पर देश की आंतरिक सुरक्षा की जिम्मेदारी है। जरा सुनिए ये आपस में क्यों भिड़ गए। कोट द्वार में पुलिस ने पहले आर्मी जिप्सी का चालान किया, उसके बाद सपोर्ट में पीछे से आ रहे आर्मी ट्रक को रोककर पुलिस सुरक्षा कर्मियों ने दादागिरी दिखानी चालू कर दी। कुछ देर में ही लोगों की यहाँ भीड़ इकट्ठा हो गई और केवल 10 मिनट के अंदर आर्मी जवानों की गाड़ियों को पब्लिक ने निकलवा दिया। दोस्तों, पता नहीं पुलिस फोर्स ऐसा क्यों करती है।